बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। वंस अगेन डॉक्टर नासिर करीम अपने ऑफिशियल चैनल डॉक्टर नासिर करीम ऑफिशियल के साथ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और डॉक्टर साहब की तारीफ़ करें। डॉक्टर रज़ाउल्लाह जी, ही इज़ अ डियर फ्रेंड, ही इज़ अ चेयरमैन मैनेजमेंट साइंसेज डिपार्टमेंट एट इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी, अ वेरी रिनाउंड हिस्टोरिकल नेम। Before the birth of Pakistan, this university has been contributing in various fields, in various disciplines. And Dr. Saab has got more than 30 years of teaching and research experience माशाल्लाह से। तो आज इन्होंने हमें ऑनर किया हुआ है और मैं दिखाता हूँ जी कि ये इनकी एक किताब है, एक आज़ाद और ज़िम्मेदार माशरे की बुनियाद, अ बुक फुल ऑफ विजडम। जो एक एक्सपीरियंस है यूएस का, यूरोप का, श्रीलंका का, मलेशिया का, पाकिस्तान का, तो उन्होंने इस किताब में जो है ना बेसिकली सारी बातें जो है ना यहाँ पे आपके साथ शेयर की। तो ये बुक ज़रूर ख़रीदें, ज़रूर शेयर करें। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच सर, आई एम रियली ऑनर्ड कि आज आपने हमें जो है ना यहाँ पे आज हमारा एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जो है ना बॉनफायर पार्टी है माशाल्लाह से। अबू बकर, अ वेरी रिनाउंड नेम, ऑल्दो इज़ क्वाइट यंग बट वेरी रैपिडली, बहुत स्पीड से अपना नाम बना रहा है यहाँ पे माशाल्लाह से। एंड आई एम क्वाइट प्राउड ऑफ हिम दैट ही इज़ बीन माय स्टूडेंट। और आज इसकी परफॉर्मेंस है। तो ये जो यंगस्टर्स है ना, ऑनेस्टली स्पीकिंग डॉक्टर साहब, आजकल के जो बच्चे हैं ना एट सच अ यंग एज माशाल्लाह से, जैसे कि अभी अबू बकर है, तो ही इज़ बीन अ सेंसेशन राइट नाउ एज ऑफ हिज ओन जॉनरा इज कंसर्न। अबू बकर, आपकी परफॉर्मेंस को भी जरा व्लॉग में शेयर करेंगे बेटा? बहुत मिलते हैं इंशाल्लाह, मिलते हैं, ठीक है। इवेंट है जी आज, देखते हैं कि आज क्या इवेंट है, आपको दिखाते हैं, ग्लिम्सेस दिखाते हैं इवेंट की। आई होप आज का व्लॉग आप इंजॉय करेंगे, और अगर नहीं करेंगे तो फिर आप सबकी ऐसी की तैसी। हाँ जी, तो यार रिकॉर्डिंग स्टार्ट करो। हाँ जी, गेट पे ख्याल रखो, व्लॉग बनना अपनी जगह पे, मगर मैं तुम्हें बड़ा क्लियरली कर रहा हूँ बेटा, मैं आप लोगों का चौकीदार नहीं हूँ कि जब आप लोगों से मसला हल ना तो आप मुझे बुलाएं कि सरजीदार तबारू बासा। हाँ, वो बल ये कि तुम इतनी जान बनाते हो कि तुमने ये जान किस लिए बनाई? किसी जो है ना वो स्टील के डंडे पे जो है ना आगे पीछे घूमने के लिए तुमने ये जान बनाई है? मुझे बस गेट बनाते चाचा रेफरेंस आके उसको क्या डॉक्टर साहब नहीं छोड़े, मेरा नाम लो है, बद से बदनाम बोला। दूसरा है कि इसको उठाओ मिसाइल की तरह, उस पे फेंको, उसको चलो निकलो बाहर। मैं इनको डांट तो नहीं रहा ना, अपनी शफकत का इजहार कर रहा हूँ ना सर। आप क्यों डरे हुए हैं मुझसे? नहीं, नौरक तो बेटा ही इज अ चैंप, जलवा है हमारा। मैं जरा डॉक्टर साहब को रुखसत कर दूं, ठीक है? तो हेलो गाइस, हमारा सा छोटा सा बॉनफायर इवेंट राजा। आओ जिब्रान उस्ताज, ड्यूटी पिला विदा वाला बर्गर। शेला पूछा शुआ कंट्रोल बाऊ आकम आज कार्ड मान इसलिए कलियो रमजान बाऊ अबू बकर एक बार बाऊ बोल लो। बाऊ कोमेल से जो कोमेल। हाँ सर जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, कैसे हो? कैसे सर? ठीक ठाक। अच्छा, प्रोग्राम स्टार्ट कर लिया आप लोगों ने? कर लिया, पहले अबू बकर जाएगा सर। अच्छा, बॉयज प्लेड वेरी वेल, इंशाल्लाह बॉयज प्लेड वेल। खजूर ने लेगी सर, पप्पा को कॉल करे। प्लीज सेटल डाउन। जो फीमेल्स हैं वो अपनी एक थोड़ी सी लाइन बना लें, जो बॉयज हैं वो अपनी लाइन बना लें बेटा। इट्स ऑलरेडी वेरी मच लेट, ठीक है? तो लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। हमार तबार अजान भाई, व्हाट इज दिस बिहेवियर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक है।
मजा नहीं आ रहा है। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। तेरे प्यार ने शराब बदनाम कर दिया मुझे, शराब का गुलाम कर दिया मुझे, न जी रहा हूँ ना मैं मर सका। ऐसा मेरा हश्र बन गया जो तुमने खाना था, वो घर है बन गया कि अब तो साकी ने भी जाम का हिसाब ना रखा। जख्म गहरा है, दर्द होता है, दर्द होने दो, पीने दो। रात आई है मुझे पीने दो, उसकी याद आई है मुझे पीने दो। रात आई है मुझे पीने दो, उसकी याद आई है मुझे पीने दो। इश्क वो बला है, तूने इसको किया है वो मरा है। इश्क की साजिश से, इश्क की बाजियां जो हारा मैं खेल के दो दिनों का जुआ, कि तूने मेरी फुर्सत की इस जानू ये मगर जहाँ जाऊँ मैं करूँ मैं वहाँ तेरा ही जिगर मुझे। एक सेकंड, I want everyone to clap along. Sing करो यार, शाबाश। मुझे तू राजी लगती है, जीती हुई बाजी लगती है, तबीयत ताजी लगती है, ये तूने क्या किया। फिर अब मारा मारा मैं, चांद से बिछड़ा तारा मैं, खुद से इतना क्यों हारा मैं, ये तूने क्या किया। वो ये कि जब हम दुकान पे जाते हैं और अगर कुछ चीज़ खरीदते हैं तो हम जाहिर है कि डेट चेक करते हैं या उसकी प्राइस चेक करते हैं, लेकिन जब हम ये देते हैं, जब दिल देते हैं और जब वो सामने से वो चीज़ ना रहे जो आपको एक्सपेक्टेड हो, तो फिर क्या होता है। प्रीत की लत मोह ऐसी लागी, हो गई मैं मतवारी, बल बल जाऊं अपने पिया को, न मैं जानू दुनिया सारी, और बेबस लाचार भी हूँ मैं, हारी मैं दिल हारी हारी। सारी साथ देगा तेरे नाम से जी लूं, तेरे नाम पे मर जाऊं, तूने क्या कर डाला, मर गई मैं, मिट गई मैं, ओ जी आज हो गई मैं, तेरी दीवानी दीवानी, तेरी दीवानी दीवानी। हमारी कैलाश खेर में बहुत अच्छी लाइन गई है, हीरे मोती मैं ना चाहूं, मैं तो चाहूं संगम तेरा, तू आ बैठे मेरे सामने पर, शाबाश। चल आए कैसी नाज़ हो, जो लाज
कहूँ वो हो जाए, मैं दिल लिखूं तू दिल थामे, मैं गुम लिखूं तू हाय करे, बेचैन लिखूं बेचैन हो तुम, फिर बेचैनी का काटूं, तुझे चैन जरा सा हो जाए, अब ये लिखूं तू सोचे मुझे, फिर शीन लिखूं तेरी दूर, जब काफ लिखूं तुझे कुछ कुछ हो, मैं इश्क लिखूं तुझे हो जाए। तू मुझ में कहीं बाकी है, मुझे फिर भी तेरी याद लाइट्स ऑन करो। क्यों आती है। जैसे जिंदा हूँ जिंदगी में बाकी रहा है सीने में, यादें गहरी है ये तेरी बढ़ती जाए, और कैसी है ये तेरी मुझको सताए, सांसें गहरी है ये तेरी बढ़ती जाए, ये जो रातें हैं, ये जो रातें हैं, बुला दो कह दे तू आएगा नहीं, मुझसे मिल पाएगा नहीं, देखूं क्यों राहें मैं तेरी, दिल से तू जाएगा नहीं, तू दर्द समझेगा ये नहीं, मुश्किल है आगे जिंदगी, मन का बड़ा तू होता मेरा, तू न मिला रंग है तेरा, क्यों दिया दर्द में हम आज तक ना समझे, बुरे हैं क्या इतने तुम आ न सके जो मिलने, क्यों अब एक लफ्ज नहीं दिल कहने की हालत में, ऐसा मेरा हशर है बन गया जो पहले में खाना था, वो घर है बन गया कि अब तो साकी ने भी जाम का हिसाब ना रखा, ऐसा मेरा हशर है बन गया जो पहले में खाना था, वो घर है बन गया कि अब तो साकी ने भी जाम का हिसाब ना रखा, दर्द होता है दर्द होने दो, जख्म गहरा है इसे रहने दो, कि रोती है इन्हें रोने दो, याद आई है A few inches later. Abdullah, who is the next performer? कहाँ है? आर्यन, आ जाओ बेटा। आवाज़ आ रही है सबको? पहले तो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ठीक है।
तो मेरा था क्यों न रहा, या तो कर दे मुझको रिहा, या तुझको आता ही नहीं है करना है। Everybody, तू मेरा था क्यों न रहा, या तो कर दे मुझको रिहा, या तुझको आता ही नहीं है करना प्यार। की कर गया है मेरे नाल, कीता है मेरा बुरा, तू मेरी मेरे सहारे जा, कितने मैं दर्द से ले एक पल में तू ही सजा, तू मेरी मेरे सहारे ले जा, जितने मैं दर्द से ले एक पल में तू ही सजा। की कर गया है मेरे नाल, कीता है मेरा बुरा, या मैं करूँ कुछ बता, ये मेरे पाँव ही फिर मेरी बेड़ियाँ, इनसे मुझे तू छुड़ा, तेरा मेरा रिश्ता पुराना, ओ तेरा मेरा रिश्ता पुराना। मुझको बता कैसे इनको सहे, तो फिर तू मेरे तेरी गलियां मुझको भावे गलियां तेरी जिंदा रहने दो, तुम्ही को मुबारक, तुम्हारी जवानी तुम्ही को मुबारक, हमारी तरफ से निगाहें हटा लो, हमें जिंदा रहने दो, ए हुस्न वालो, काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, हमें जिंदा रहने दो, ए हुस्न वालो। आप इस तरह कोशिश